Hello friends, myself Ashish Jain. Today I am going to discuss about the staircase. You can see the figure in this video. There are four types of staircase. First one is dogleg staircase, second one is open navel staircase, third one is bifurcated staircase, and fourth one is spiral staircase. Okay, so there are four types of staircase I am discussing about in this video, but we can discuss one by one in the next video. So today I am going to discuss about the dogleg staircase. So you can see the figure. In various building this type of staircase will make. So you can see the basic things of the staircase, like rise and tread, and what is the landing, what is the going, what is the railing. So you can see in this picture. Now you can see this particular thing, like this one is riser. You can see it. This is riser. Riser's height is 150 mm. You can see 150 mm at the height place. Okay, now this is a tread horizontal length. So you can see this is 300 mm. So basically the length of the riser or tread is depend on the particular height of the building, but generally as per the IS code, it is the length of the tread is in between the 250 to 300 mm. And the height of the rise will 150 to 200 mm. Okay, so total length covered from the tread and rise is about 450 to 500 mm, which is coming in the competition exam also. So you can see rise always in between the 150 to 200, and tread also in between the 300 to 250. Okay, 250 to 300. Okay, so you can see this particular thing. First, waist slip. Okay, waist slip क्या होता है? Waist slip वो particular slip होती है जिस पर हम अपने rise and tread के जो combination होता है, जिसको हम steps बोलते हैं, उसको हम यहाँ पर land करवाते हैं. Okay, जिसको हम यहाँ पर landing position पे, जिसके ऊपर हम steps को रखते हैं, जिसको हम waist slip बोलते हैं. ठीक है, तो कोई भी steps waist slip के ऊपर आता है. उसके बाद में ये जो 1 मीटर का आप देख सकते हैं, 1000 mm यहाँ पे है, अदरवाइज इट इज 1 mm, 1 मीटर, सॉरी. दिस 1 मीटर इज लैंडिंग, मतलब आप जब भी आप देखते हैं तो एक लैंडिंग पोर्शन होता है. मोस्ट ऑफ द केसेस एज पर द आईएस कोड, मैक्सिमम 12 नंबर ऑफ स्टेप्स इन पर्टिकुलर फ्लाइट यू कैन गिव. So 1000 mm or 1 meter landing is provided here. You can give as per your convenient. Now after that, second flight is above the particular landing. So this total height of the floor is suppose ki 3 meter. So that is divided into two parts, 1.5 meter in the first landing and 1.5 meter in the second landing. Okay, so total, if you want to calculate the number of steps and number of treads and rise, so particularly you have to take a few general things, like suppose ki tread is taken as 250 to 300 mm, and rise is taken as 150 to 200 mm. Okay, so now if we calculate the number of treads or number of rise, so particularly you can take the floor height. Floor height is equal to 3 meters, suppose. Now if particular flight ki height dekhen, to flight of each landing is about 3 meter. Divide by 2 is equal to 1.5 meter. Okay, now 1.5 meter, after 1.5 meter you have to divide particular for the riser, number of riser
इक्वल टू यू कैन वन डिवाइड 1.5 डिवाइड बाय 0. सपोज 1.0.15 इज अ साइज ऑफ राइस. सपोज यहाँ पे वी कैन टेक इक्वल टू 0.15 मीटर एंड वी कैन टेक हेयर 0.25 मीटर एज अ ट्रेड. सो यू कैन फाइंड आउट हेयर दिस इज लगभग 10 स्टेप्स. ओके इक्वल टू 10 स्टेप्स. ओके नाउ नंबर ऑफ ट्रेड इज इफ 10 देन द नंबर ऑफ सॉरी नंबर ऑफ प्राइस इज 10 देन नंबर ऑफ ट्रेड इज ऑलवेज 1 माइनस. सो 10 माइनस 1 इक्वल टू 9. ओके सो 9 नंबर ऑफ स्टेप्स. इफ गोइंग की बात करें दिस इज गोइंग. गोइंग लेंथ इज 9 मल्टीप्लाई बाय 0.25 इज अ ट्रेड लेंथ. सो दिस कम्स अराउंड 2.75 मीटर. आई थिंक यू कैन सी इट. ओके सो दिस इज 2.75 मीटर. ओके सो यू कैन फाइंड आउट द राइजर टू राइजर स्टेप्स. देखिए हियर यू कैन सी दिस स्टेप्स स्टार्टिंग फ्रॉम द राइजर. ओके and after that it is ending from also the riser. So in between the two riser there are one trade. Okay so you can see number of risers 10. If number of risers 10 then the number of trade is 9. Okay so less than in risers steps. So one number is less than the riser. Then the going is 2.75. So what is the going in the picture? So this is a going. Okay, this is a going. Correct. Okay. So now this is a landing. This is a going. So you can find out the whole things in a particular state. You can make the stairs as per the particular dimension. So firstly you have to write in your paper as a floor heights. Then after the suppose you have to take trade and rise. And after that you make a flight of each landing, which height of landing you can give. And after that you have to apply riser and trade. Okay so now after that going is fixed. Now right now is 2.75 meter. So aapko pata chal jayega ki aapko kitna length aapko staircase ke liye dena hai. To abhi right now in this picture ke hisab se aapko abhi 2.75 ka going hai and 1 meter ka aapko kya karna hai. Aapko yahan pe 1 meter ka landing rakhna hai. Theek hai to it is comes around 3.75 but in this picture it is around 4 meter. So we can handle out it in stat pro. Okay chalo start kare apne stat pro. To stat pro start karte hain. To this is stat pro new project space. Yahan par hum abhi right now dogleg staircase banane ja rahe hain yahan pe. To dogleg stairs we can put here. Okay so now next and then add beam and then finish. Okay this particular things come in the units of meter and kilonewton. ठीक है but you can you know always this particular in the building it is in feet and inches. So you can convert after the making the whole project in statpro in meter but after that you can convert it into the feet or inches. Okay so राइट नाउ आई एम टेकिंग दिस ग्रिड पैटर्न विंडो. ओके अभी तक मैंने इससे पहले जितने भी वीडियो बनाए हैं जो उसमें जितने भी एपिसोड आप देखेंगे उसमें मैंने ग्रिड पैटर्न का यूज नहीं किया था. लेकिन इन दिस वीडियो आई एम टेकिंग अ ग्रिड पैटर्न बिकॉज ऑफ हमको जब राइस और ट्रेड देना पड़ता है तो राइस और ट्रेड का इसमें एग्जैक्ट वैल्यू फिगर हमको मिल जाता है और हमारा काम बहुत ईजी होता है. ठीक है सो जब भी हम स्टेयर केस की बात करेंगे तो हम स्टेयर केस को जनरली ग्रिड पैटर्न विंडो पे बनाएंगे.
ओके इसके पहले हमको क्या करना है, जब भी आप स्टेट को ओपन करेंगे तो ऑलवेज आपका ये ग्रिड पैटर्न विंडो ओपन होगा। इस ग्रिड पैटर्न विंडो के बाद में आपको यहाँ पर एक स्टेप नोट बीम का एक टेबल दिखाई देगा। इस स्टेप बीम को बंद करने के लिए आप यहाँ से कट कर सकते हैं और ओपन करने के लिए आप यहाँ से ये देखिए स्नैप नोट बीम का ये है, यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। ठीक है, तो जनरली आपको इस टैप का यूज करना, जो टूल बार का यूज करना स्नैप नोट बीम का। ओके नाउ आपको यहाँ पे एडिट पे जाना है। एडिट पे जाने के बाद में जनरली हम लोग क्या करते हैं, जनरली जो हमारी बिल्डिंग होती है वो एक्स और जेड डायरेक्शन में होती है, आप भी समझ सकते हैं। वाई डायरेक्शन में हम हमेशा हाइट को लेते हैं, आप यहाँ पे आइकन को देख सकते हैं, ये वाले को यहाँ पे आइकन में आप देख सकते हैं कि वाई हमेशा ऊपर की ओर होता है। ठीक है, तो जनरली जो बिल्डिंग होती है हम एक्स और जेड प्लान में बनाते हैं, लेकिन अभी फिलहाल हम इसको एक्स और वाई प्लान में बना रहे हैं। ठीक है, एक्स और वाई प्लान में बनाने के बाद में ये ग्रिड ओरिजिन होती है। जब भी आप किसी बिल्डिंग पे काम करेंगे, अभी हम आपको सिर्फ एक स्टेयरकेस बनाना सिखा रहे हैं, लेकिन आप किसी भी जब स्टेयरकेस को बनाएंगे किसी बिल्डिंग में और बहुत सारा काम आप कर चुके होंगे स्टेट प्रो पे, तो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आप किस ग्रिड या किस नोड नंबर्स पे आपको स्टार्ट करना है बिल्डिंग बनाना, स्टेयर किस बनाना, और उस स्टेयर नोड को यहाँ पे सिलेक्ट करके उसकी लोकेशन अपने आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी जब आप नोड सिलेक्ट करेंगे, और वहां से आप अपने प्लान को चूज करेंगे कि एक्स वाई है कि एक्स जेड है कि वाई जेड है। जनरली एक्स जेड मिलेगा आपको। ठीक है, और आपको वहां से आपको उसको लेते हुए आपको काम करना है। ठीक है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पर आपको स्पेसिंग पुट करना है। यहाँ पे जब भी आप एक्स वाई रखेंगे तो आपको एक्स और वाई मिलेगा, यहाँ पे एक्स जेड रखेंगे तो एक्स और जेड रखेगा, और यहाँ पे वाई जेड मिलेगा। जिस तरीके से भी आप बनाना चाहेंगे उस तरीके से ये कन्वर्ट हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि आपको हाइट पे क्या लेना है और लेंथ वाइज क्या लेना है, दो चीजें इंपॉर्टेंट है। एक आपको लेंथ वाइज कितना चलना है, तो अपने को लेंथ वाइज यहाँ पे गोइंग पे चलना पड़ता है 2.75 और लैंडिंग 1 मीटर। ठीक है, यहाँ पे अपन इस तरीके से चलेंगे, और जब हाइट की बात करेंगे तो हाइट ऑफ ईच फ्लाइट की बात करेंगे तो 1.5 मीटर पहले चलना है, और आफ्टर डेट सेकंड फ्लाइट के लिए हमको कहाँ जाना, 1.5 मीटर अगेन अब ऊपर की ओर जाना है। ठीक है, तो अभी हम वाई को हम अब पे ले रहे हैं, तो वाई का मतलब स्पेसिंग में क्या होगा, यहाँ पे हम नंबर ऑफ राइजर देंगे तो साइज ऑफ राइजर देंगे तो साइज ऑफ राइजर आपको देना पड़ेगा 0.15, क्योंकि आपने राइजर का साइज यहाँ पे 150 लिया हुआ है। ठीक है, यहाँ पे आपने 0.15 लिया हुआ है। ओके नाउ यहाँ पर हम क्या लेंगे, यहाँ पर हम साइज ऑफ ट्रेड लेंगे जो कि हमारे पास 0.25 है, यहाँ पर हम साइज ऑफ ट्रेड लेंगे यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना है हमको, देखिएगा समझिएगा, यहाँ पर यदि 0.25 के हिसाब से हम 10 ले लें यहाँ पे नंबर्स, तो आप समझ सकते हैं कि ये कहाँ तक जाना चाहिए, ये लगभग इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वहां तक आएगा। लेकिन हम इसको क्या करेंगे, जनरली इसको हम इतना बढ़ाएंगे जितने में हमारा एक फ्लोर आ जाए, या हम ये कहते हैं कि जितने में हमारा एक फ्लाइट आ जाए। ठीक है, या तो फ्लाइट वाइज बना लीजिए या तो फ्लोर वाइज बना लीजिए। ठीक है, चलिए देखते हैं, यहाँ पर 0.15 के हिसाब से यदि हम जाएं, 0.15 के हिसाब से 10 फ्लाइट लेंगे, 10 नंबर्स लेंगे हम स्टेप्स के, तो ऑब्वियस सी बात है 1.5 में पहुंच जाएंगे जो कि हमारा पहली फ्लाइट का हाइट है। ठीक है, तो हम 1.5 रहने देंगे, लेकिन यदि हम 0.25 के हिसाब से चलें और 10 मीटर लाएं तो हमको सिर्फ 2.5 मीटर ही मिलेगा यहाँ पे। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे 2.5 ही मीटर मिल पाएगा। इसको हम क्या करेंगे, इसको हम बढ़ा देंगे, इसको हम यहाँ पे देखिए 2.75 तक जाना था, जो कि हम आप देख सकते हैं 2.75 तक जाना था, लेकिन हम 1 मीटर की लैंडिंग और है तो 3.75 और मैक्सिमम 4 तक ले जाएंगे यदि हमको जरूरत पड़ेगी उस हिसाब से। ठीक है, तो हम इसको देखिए ये 4 तक ले गया, मतलब ये अब समझ में आ गया है कि हमारा जो स्टेयर केस है वो 0 से स्टार्ट होगा, 4 मीटर तक लेंथ में जाएगा, 0 से स्टार्ट होगा, 1.5 मीटर हाइट तक जाएगा। ओके, ये डिसाइड करने के बाद में आपको इसको ओके कर लेना है। ठीक है, ये एक्स्ट्रा नोड कहीं से बन गया है तो इस एक्स्ट्रा नोड को हम यहाँ से पहले डिलीट कर लेते हैं। ठीक है, ये एक्स्ट्रा नोड यदि ये बना हुआ है तो हम इसको डिलीट कर लेंगे, यदि ये एक्स्ट्रा नोड नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे ये एक्स्ट्रा नोड दिख रहा है इसको। चलिए नाउ अब इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं अपन, और जूम करने के बाद में स्क्रीन को अपनी स्क्रीन के फिट ले आएंगे। ठीक है, इसके बाद में हम क्या करेंगे, हमको अपना अपना काम चालू करना है। देखिए यहाँ पे एक हमारा कोई कर्सर अभी टिक करने के लिए नहीं आ रहा है, इसलिए मतलब ये कि जब भी आप कहीं दूसरी पोजीशन में पहुंचते हैं तो ये ऑटोमेटिकली हट जाता है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए सिंपली आपको एक बार इस ग्रिड को बंद करना पड़ेगा और फिर अगेन ग्रिड को ओपन करना पड़ेगा, तो आपका ये कर्सर अपने आप दिखने लगेगा। ठीक है, ये देखिए आपको ये कर्सर दिखाई दे रहा है कट करके, है ना, क्रॉस करके ये कर्सर है। ठीक है, नाउ चलिए अब हम यहाँ से 0 से स्टार्ट करते हैं। 0 से स्टार्ट करने के बाद में यहाँ
पे जाएंगे, पहले हम वर्टिकल लेंगे क्योंकि आप देख सकते हैं फिगर में कि पहले राइजर स्टार्ट होता है फिर ट्रेड स्टार्ट होता है, ठीक है। तो हमको देखिए यहाँ पे ग्रिड पैटर्न है, बहुत जल्दी इजिली हमारा काम हो जाता है, इसलिए मैं इसको यूज करता हूँ ग्रिड पैटर्न को, है ना। चलिए ये देखिए, अब आप 1.5 मीटर तक हाइट तक आ गए, देख सकते हैं 1.5 मीटर हाइट पे आने के बाद में देखिए यहाँ पे आप थोड़ा सा इसको और बढ़ा लीजिए ताकि आपको एक आध अच्छा आपको समझ में आ जाए। तो ये थोड़ा सा मैं और बढ़ा लेता हूँ, ठीक है, इसको मैं यहाँ तक कर लेता हूँ, या सपोज करिए यही रहने देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम कहाँ पे पहुंच चुके हैं, 2.25 पे पहुंच चुके हैं लेंथ वाइज, है ना, जबकि हमको कहाँ तक आना है, 2.75 तक आना है, ठीक है, 2.75 तक आना है, या हम ये कह सकते हैं कि 3 मीटर तक जाना है, और हमने स्टार्ट किया यहाँ से। तो अभी हमारी स्पेसिंग कैसी, 0.25 की स्पेसिंग है लेंथ वाइज, और हाइट की वाइज देखा है तो 0.15 की, ठीक है। अब यदि आपको देखिए स्टेप्स गिनते हैं, एक स्टेप्स, दो स्टेप्स, तीन स्टेप, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, ठीक है, नौवा स्टेप्स आ चुका है, जो कि हमको नौ यहाँ पे नंबर आप ट्रेड लाने थे, ठीक है। लेकिन हमको क्या करना पड़ेगा, हमको इस नौ स्टेप्स के बाद में एक स्टेप्स लेना पड़ेगा जो कि हमको लैंडिंग के लिए लेना पड़ेगा। तो लैंडिंग के लिए हमको लेने के लिए हम वापस से ग्रिड को बंद करके ग्रिड को ऑन करते हैं। ये देखिए यहां से लिया, यहां से ये देखिए, ये दसवा स्टेप है जो कि लैंडिंग का है, ठीक है। और लैंडिंग में आने के बाद में हमको क्या करना, हमको यहां से एक मीटर आगे की ओर जाना, एक मीटर आगे की ओर मतलब यहां तक पहुंच जाएंगे 3.5 तक, ठीक है। लेकिन अब आप देख सकते हैं, अभी मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा कि क्या गलती कर रहे हैं अपन और क्या गलती नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अभी आप फिर से की देखिए, एक स्टेप, टू स्टेप, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, नाइन, टेन, और टेन की लैंडिंग, टेन पे लैंडिंग भी है, ठीक है। अभी हम देखेंगे कि आगे क्या होने वाला है, ठीक है। सपोज करिए कि मैं इसको अपना फ्लोराइड तक ले जा लेता हूँ, फ्लोराइड तक ले जाने के लिए मुझे कितना लेना पड़ेगा, 3 मीटर के अवप पे पहुंचाना पड़ेगा, ठीक है। तो 3.15 पे अपन छोड़ देते हैं इसको, ठीक है। चलिए अब देखिए, यदि मैं यहां से ये लैंडिंग उठाता हूँ और यहां से वापिस से स्टेप्स उठाता हूँ, देखिएगा फिर से, ठीक है। अब यहां से यदि मैं स्टेप्स उठाता हूँ एक और, ठीक है, तो देखिए कहां तक पहुंचना है पहले, तो ठीक है, ये देखिए, तो हम यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे से पहुंच चुके हैं 3 मीटर पे, ठीक है। ये 3 मीटर पे आने के बाद में यहाँ पर हमारा लैंडिंग खत्म हो जाता है या हमारा फ्लोर खत्म हो जाता है, ठीक है। मतलब हमने क्या किया, हमने यहाँ पर गए 2.5 मीटर तक, ओनली कहाँ तक गए, 2.5 मीटर तक। फिर 2.5 के बाद में हमने यहाँ पे क्या किया, हमने 3.5 तक ले जाकर इसको क्या किया, यहाँ पर लैंडिंग को छोड़ दिया, ओके, समझ गए आप यहाँ पे। अब यदि इसकी लेंथ को फाइंड आउट करें, यदि ट्रेड वाइज, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, नौ एक दस, ठीक है। यहां तक पहुंचने के लिए यदि हम देखें तो 0.25 × 10 = 2.5, यहां पर मतलब हमसे कोई मिस्टेक हुई है, यहां पर होना था कितना, 2.25 होना था, ओके। तो हम इसको डिलीट कर देते हैं, सॉरी, इसके लिए 2.25 चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ पर हम 2.25 आ जाएगा। तो देखिए अब हमारा यहाँ पे एग्जैक्टली सही हो चुका है, 2.25, ओके, चलिए, सॉरी, इसके लिए 2.25। नाउ तो यहाँ पर देखिए 2.25 तक आना था, ये देखिए यहाँ तक 2.25 तक आ चुके थे हम, लेकिन ये नो लैंडिंग, यहाँ पर 9 नंबर्स आप स्टेप्स हो चुके थे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ठीक है। इस 10th स्टेप्स को हमको क्यों बनाना पड़ा, यदि हम इस 10th स्टेप को नहीं बनाते और यहीं से हम लैंडिंग प्रोवाइड कर देते, ठीक है, तो लैंडिंग हमारी आती 3.25 पे खत्म हो जाती, ओके, कहाँ पे खत्म हो जाती, 3.25 पे खत्म हो जाती है। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको अपनी लैंडिंग को, हमको अपने स्टेप्स को, जो ट्रेड है उसको यहाँ पर एक खत्म करना पड़ेगा, और फिर इसके बाद में 1 मीटर की लैंडिंग दे सकते हैं, क्योंकि हमारा जो अगला स्टेप्स है वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ओके, यहाँ से राइजर स्टार्ट हो रहा है। यदि राइजर यहाँ से स्टार्ट होता, सपोज कहिए कि राइजर इस पॉइंट से स्टार्ट होता, तो हम यहाँ पर 2.85 तक ही पहुंच पाते,
ठीक है, दैट्स वाई हमको ये जो दसवां स्टेप्स है इसको हम लैंडिंग बोलते हैं, जिसकी हाइट यदि हम लेंथ देखें तो इसकी लेंथ 1 मीटर ये हो चुकी है और 1. यदि 0.25 ये लेंथ, टोटल 1.25 हो चुकी है। आप चाहें तो यहां से इसको कम कर सकते हैं, ठीक है, इस पोर्शन से पीछे करके इस लैंडिंग को यहां तक भी ले जा सकते हैं, ठीक है। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये पोर्शन 0.75 का छोड़ना है या 1 मीटर का छोड़ना है, ठीक है, ये आप पे डिपेंड करता है। मैंने आपको एक जनरल एग्जाम्पल दिया है बस ओनली। चलिए नाउ अब हमको इसके स्टेप्स बनाने हैं। स्टेप्स बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको नीचे की बीम को सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये बीम कर्सर है, इस बीम कर्सर से जाएंगे, इस बीम कर्सर से हम इसको सिलेक्ट करेंगे, फिर एक एक कंट्रोल करके एक एक करके हम इसको भी सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहां तक गए, यहां तक सिलेक्ट करने के बाद में हमको क्या करना है, ये ट्रांसलेशन रिपीट है। इस ट्रांसलेशन रिपीट में आपको, क्योंकि हम एक्स और वाई डायरेक्शन पे काम कर रहे थे, तो हमारी जो विड्थ होगी स्टेप्स की वो जेड डायरेक्शन में जाएगी। तो जेड डायरेक्शन में जाने के बाद में हम जनरली 1 मीटर ले लेंगे। 1 मीटर का मतलब होता है कितना, 3.28 फीट जनरली मिनिमम जो रखना चाहिए वो 1 मीटर रखना चाहिए। इससे ज्यादा आप रख सकते हैं, लेकिन आप 3 फीट से कम मत करिएगा, अदरवाइज आपको सामान वगैरह ले जाने में दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो जनरली 1 मीटर रखते हैं हम। इसको हम लिंक स्टेप करेंगे यहाँ पे। लिंक स्टेप का मतलब होगा कि ये एक दूसरे को जोड़ देगा और ये ओके कर देंगे, तो देख सकते हैं ये स्टेप्स बन चुके हैं। ओके, समझ गया आपको। चलिए, तो ये हो गया, ये वाला स्टेप्स हो गया। नाउ इसके बाद में हम क्या करेंगे, हम इसको सिलेक्ट करेंगे इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर यदि एक बीम छूटी हुई दिख रही है, मतलब हमको पहले एक बीम को बनाना पड़ेगा यहाँ पे। ये एक बीम बन चुकी है अब यहाँ पे, ठीक है। यहां से अब हम इसको सिलेक्ट करेंगे इस तरीके से। नाउ वापस से हम ट्रांसलेशन रिपीट पे जाएंगे, जेड डायरेक्शन पे जाएंगे, और इस बार हम माइनस बन लेंगे क्योंकि हमको आउटसाइड बनाना है, ठीक है। तो ये ओके लिंक स्टेप करेंगे और ये ओके करेंगे, तो देखिए ये स्टेप्स बन चुका है। नाउ हमको ग्रिड पैटर्न को बंद कर लेते हैं। तो नाउ यू कैन सी कि हमारा ये डॉगलेट स्टेयरकेस बन चुका है। नाउ इसकी यदि हमको हाइट चेक करना है, तो हम यहाँ से जाएंगे, ये डिस्प्ले नोड टू नोड डिस्टेंस, देखिए ये हम लैंडिंग पे हैं, तो यहां से लेंगे और ये हम नीचे वाले पॉइंट से लेंगे क्योंकि हमारा नीचे पॉइंट 0 से स्टार्ट है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 3 मीटर हाइट पे बन चुका है, ठीक है। नाउ इसके बाद में यदि आपको ये भी चेक करना है कि यहां से नीचे तक की हाइट कितनी है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक नीचे नोट बनाना पड़ेगा और फिर आप नोट के साथ में इसको हाइट को चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो जनरली वो 1.5 ही मिलेगी क्योंकि मैंने बनाया हुआ अभी इसको, ठीक है। चलिए अब हमको क्या करना है इसमें, अब हमको, हम सारी बीम तो नहीं लगाते हैं स्टेयर केस में, है ना। जनरली बीम कहाँ लगाया जाता है, जनरली बीम हम यदि बीम का ऐसा से देखें तो या तो ये बीम हो सकती है क्योंकि ये दीवार से जुड़ेगी, ये बीम हो सकती है, ये भी दीवार से जुड़ेगी। यदि आप कॉर्नर दीवार से बनाते हैं तो आपको ये बीम दिखेगी जुड़ती हुई, अदरवाइज आपको यदि आप यू टर्न लेते हैं या ये लेफ्ट साइड से लेते हैं तो ये होगी, राइट साइड से लेते हैं तो ये होगी, ठीक है। या एक ही बीम आप दीवार से चिपका सकते हैं, ये दोनों दीवार से चिपकाएंगे तो आपको कंजेस्टेड टाइप से, जिस तरीके से फ्लैट सिस्टम होते हैं, अपार्टमेंट सिस्टम होते हैं, उसमें दोनों साइड से दीवालें होती हैं, लेकिन नॉर्मल जनरल बिल्डिंग पे एक ही साइड से दीवाल होती है, तो आप इस तरीके से यहाँ पे बीम को बना सकते हैं, ठीक है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप सबसे पहले ये बीम, क्योंकि ये बीम नहीं होती इसलिए आप इसको डिलीट बटन दबा के इसको डिलीट कर लीजिए। ये नोट इसका कोई काम नहीं है, इस नोट का, तो हम इस नोट को यहाँ से हटा लेंगे, लेकिन यदि मैं नोट को हटाऊंगा तो ये बीम ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो हमको वो नहीं करना है, तो हम इसको अंडू करके वापस से ले लेते हैं, बाद में इसको हटाएंगे, ठीक है। अब हम क्या करें, इस पर्टिकुलर बीम को हम क्या करें, पहले यहाँ पे कोई बीम नहीं है तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल ऑल कर देंगे। कंट्रोल ऑल करने के बाद में बीम से लेंगे, बीम कर्सर लेंगे, कंट्रोल ऑल करेंगे। कंट्रोल ऑल करने के बाद में हम क्या करेंगे, इस बीम को पहले हम प्लेट जनरेट कर लेंगे, इस बीम की जगह पे हम क्या करेंगे, प्लेट जनरेट कर लेंगे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन है फिल फ्लोर ग्रिड का, फिल फ्लोर ग्रिड पे आप करेंगे तो फिल फ्लोर ग्रिड पे ये 41 न्यू प्लेट्स जनरेट हो चुकी हैं। तो आप देख सकते हैं ये प्लेट्स बन चुकी हैं। यदि आपको इसको देखना है तो देखिए किस तरीके से दिखेंगे, तो आपको 3D रेंडर व्यू पे जाना पड़ेगा। 3D रेंडर व्यू पे जाने के बाद में आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आपकी स्टेप्स तैयार हो चुकी हैं। अभी मैंने यहाँ पर डॉगलेट स्टेयरकेस बनाई हुई है, लेकिन इसमें मैंने नीचे कोई वेस्ट स्लिप नहीं दी है, है ना। आप देख सकते हैं इस फिगर में आप देखेंगे तो नीचे क्या है, ये एक देख सकते हैं यहाँ पर एक वेस्ट स्लैब है ना। तो वेस्ट स्लैब देने के लिए आपको क्या करना है, नीचे वाले नोट को ऊपर वाले नोट से जोड़ देना और एक बीम तैयार कर लेना है जो कि थिकनेस प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। तो मैं इसलिए यहाँ पे नहीं दे रहा क्योंकि जब मैं इसको थिकनेस दूंगा तो ऑटोमेटिकली ये थिकनेस के साथ में ले लेगा, ठीक है, जब मैं इसकी थिकनेस दूंगा। तो अदरवाइज आप चाहें तो इस पर्टिकुलर नोट से इस नीचे वाले नोट तक, ये इस पर्टिकुलर नोट से आप यहाँ से इस तरीके से एक बीम लेंगे, यहाँ से लेंगे और इस तरीके से इसको आप यहां पे खींच देंगे,
ठीक है। तो ये देखिए ये स्लैब बन गई, और इस स्लैब को क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर बीम को क्या करेंगे, पीछे की ओर ले जा लेंगे। तो पीछे की ओर ले जाने के लिए ट्रांसलेशन रिपीट करना पड़ेगा, माइनस कितना लिया था अपन ने 1 मीटर, तो हम इसको -1 ले लेंगे, लिंक स्टेप कर देंगे और ओके कर देंगे। ठीक है, तो ये देखिए ये पीछे भी यहाँ पे आ चुकी है, अब ये बीम दिख रहा है आपको, ठीक है। चलिए नाउ हम, यदि आपको वेट स्लैब बनाना है तो वेट स्लैब बना सकते हैं, और वेट स्लैब नहीं बनाना है तो भी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। यदि वेट स्लैब को देखना है तो आपको एक प्लेट लगाना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पर्टिकुलर पॉइंट से ये लेते हुए पीछे की ओर जाना है हमको। तो ये देखिए ये पीछे की ओर प्लेट लग चुकी है ना, आप इसको देख सकते हैं 3D रेंडर व्यू पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे की ओर देखिए ये वेट स्लैब बन चुकी है, दिख रहा है आपको बिल्कुल फ्लैट, है ना। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप दिख रहा है, इस साइड से दिख रहा है आपको सही से, ये देखिए ये स्टेप बाय स्टेप दिख रहा है, जबकि यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पे हमने वेट स्लैब को बना दिया है, ठीक है। ये जो बीच में गैप दिख रहा है, ये थिकनेस जब फिल करेंगे, जब हम इसमें कॉन्क्रीटिंग करेंगे तो ऑलरेडी ये फिल हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे हमको दिखाने की जरूरत नहीं होती है, ओके। चलिए तो हम क्या करें अब इसके लिए, अब हमारे पास में सारी बीम है, उस बीम को डिलीट करना है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ये बीम कर्सर लीजिए, बीम कर्सर से कंट्रोल ऑल कीजिए, ठीक है। कंट्रोल ऑल करने के बाद में डिलीट बटन दबा दीजिए और सारी बीम को डिलीट, ठीक है। नौ सारी बीम्स डिलीट हो चुकी हैं। अब आपको जहां पे भी बीम चाहिए है, तो यदि सपोज करिए कि आपको दीवार है तो आपको यहाँ बीम बनानी है, तो आपको यहां से लेके यहां तक एक बीम खींच लेना है, यहां से लेके यहां तक आपको एक बीम खींच लेना है, यहां से लेके यदि जरूरत पड़ी है तो यहां से भी आपको एक बीम बना लेना है, ठीक है। तो ये आपकी बीम बन गई है। अब आप चाहते हैं यदि आप 3D रेंडर व्यू पे जाए तो देखिए यहाँ पर आपको ये देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी, ठीक है। क्यों, क्योंकि ये नीचे वाला क्यों दिख रहा है, ये बीम बनाया था लेकिन बीम के बाद में मैंने इसको प्लेट से बना दिया था, इसलिए प्लेट दिख रही है, और ये यहाँ पे प्लेट नहीं बनाया इसलिए प्लेट नहीं दिख रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप डॉगलेट स्टेयरकेस बना सकते हैं। यदि कोई कंफ्यूजन है आपको इस डॉगलेट स्टेयरकेस को बनाने के लिए, तो आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पे आप इससे कमेंट कर सकते हैं, और यदि कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी क्वेरी कर सकते हैं, करना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल बकायदा मेरा अबाउट में जाके ईमेल आईडी दिया हुआ है, उस ईमेल आईडी पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ओके। चलिए आज के लिए डॉगलेट स्टेयरकेस है, नेक्स्ट टाइम जब हम पढ़ेंगे तो नेक्स्ट टाइम हम ओपन लेवल देख लेंगे, फिर हम बाइफर्केटेड देख लेंगे, और फिर हम स्पाइरल देख लेंगे, ठीक है। तो अब आप इस फिगर को बकायदा बहुत अच्छे से देख सकते हैं कि ये देखिए ये 1 स्टेप से लेकर 10 स्टेप तक गया हुआ है। आप देख सकते हैं 10 स्टेप यहाँ से स्टार्ट होके वापस 1 मीटर की लैंडिंग एक्स्ट्रा दी गई है, जैसा कि मैंने बनाया है अभी आपके लिए, ठीक है। ये हैंडरेल है, ये हैंडरेल का कोई यूज नहीं होता है अभी यहाँ पे डिजाइनिंग में, ये ऑटो कैड में काम किया जाता है, इसका स्टेटपुर से कोई लेना देना नहीं है। बाकी यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये भी एक लैंडिंग है, चाहे तो आप इस लैंडिंग को भी वापस से बना सकते हैं, लेकिन ये लैंडिंग अभी इसलिए नहीं बनाया क्योंकि मैंने ऊपर का फ्लोर नहीं बनाया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। चलिए तो आज के लिए, यदि आपको ये अच्छा चैनल लगा होगा, यदि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, तो आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथ में अपने फ्रेंड्स को लाइए इस चैनल को देखने के लिए। थैंक यू।